तो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चेनल तो आज खेड़े में हम एक ओर इसी नहीं साउथ हिडियन मुई की बात करने वाले जिसके इंदीड़ वज़न रिगाडिंग कनफर्म डेट आ चुकी है तो उस मुई का नाम है आदित्या वर्मा आदित्या वर्मा 2019 की तमिल रोमेटिक ड्रामा फिल्म है जिसको डिरेक किया हुआ है गिरिसाया ने इस मुई के लेड रोल में है दुरू विक्रम और बनिता संदू सपोर्टिंग काश में है प्रिया अनन, राजा, दीपा रामानुजम, अंबू थिसान और अच्युत कुमा मुवी का बेग्राउंड स्कोर किया हुआ है हर स्वधन रामेश्वर ने और मुवी के साउंट्रेक को कमपोस किया हुआ है राधान ने अधित्या वर्मा मुवी को तमिल लेंग्विज में 22 नवंबर 2019 को रिलिस किया गया था जिसको आमडीवी में 6.5 की रेटिंग हासिल ह हुई थी 10 में से क्रिटिक्स और ओडियंस दोनों की तरफ से इस मुवी को पोजेटिव रिव्यू मिले थे और बॉक्स ओपिस पर ये मुवी हिट साबित हुई थी जिसके हिंदी डव वर्जन रे सोलड़ाउट के बीफूर यू नेटवर्क ने और उन्होंने इस मुवी क हिंदी डविंग पूरी तरह कंप्लेट कर दी है और इस मुवी का सेंसर सटिफिकेशन भी कंप्लेट हो चुका है और इस मुवी को अब हिंदी डव वर्जन में सेम नाम यानि कि आदित्यवर्मा के नाम से रिलिस किया जाएगा इस फिल्म में धुरु विक्रम के वाज़ की हुए संकेश महातरेने जिनोंने इसे पहले इस मुवी के औरिजनल वर्जन यानि कि अर्जुन रेड़ी में विजय देवर कॉंडा को आवास दी हुई थी अर्जुन रेड़ी का दो लेंग्विज में रिमेक बना हुआ है एक तो है यह आदित्यवर्मा जो तमिल है और यह मुवी आपको जल्दी टेलीजन पर देखने को मिलेगी और उसके बाद यूटूब पे उनके ऑफिसल यूटूब चैनल यानि की बिफोरी मुवी के चैनल पर देखने को मिल जाएगी तो बस आज केड़े में इतनी ही अपडेट थी कि 2019 की तमील रोमेंटिक ड्र डामा फिल्म आदिद्यावर्मा जिसका हिंदी टेलीजन पर यूटूब पर देखने को मिलने वाला है क्योंकि इस मूवी की लिज़्स्तु can be com答े Cincinnati और इस मूवी की हिंदी डेलीजन यानि के पैसा Hij Vahna कर वाई हूई है और ये मूवी में आपको जल्दी टेलीजन पे, बीफोरी मुवीज के चैनल पे और उसके बाद यूटूब पे उनके ओफिसल यूटूब चैनल यानि की बीफोरी मुवीज के यूटूब चैनल पे देखने को मिल जाएगी तो बस आज की उडियो में इतनी ही अपडेट सी, तो और भी सी साउथ इंडियन मुवीज की अपडेट के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मुवीज की न्यूज के लिए, सभी प्रकार के साउथ इंडियन मुवीज के टेलीजन प्रिमियर, यूटूब प्रिमियर के लाइक, सेयर और सब्सक्राइब करना ना बूले ठेंक्यो